हमने बनाया था, जहाँ पर छठी जमात से ऊपर बच्ची को स्कूल में रिटेन करने के लिए हमने उनको वज़ाइफ दिए थे। और अल्हम्दुलिल्लाह दैट प्रोग्राम बिकेम अ ग्रेट सक्सेस स्टोरी। इसी तरीके से इसी तरीके से पंजाब एजुकेशन एंडाउमेंट फंड को मैंने पिछले अपने जो टेन्योर था उसमें डिक्लेयर किया था, इसको अब पाकिस्तान एजुकेशन एंडाउमेंट फंड बनाएंगे, ताकि पूरे पाकिस्तान में इस फंड ने 20 अरब रुपए के वज़ाइफ और बॉयज एंड गर्ल्स एंड आउटस्टैंडिंग हाई अचीवर्स गेट very limited financial resources, they could achieve great heights। के लिए हमने 20 अरब रुपए के हमने वज़ाइफ दिए थे। आज वक्त आ गया है कि पूरे पाकिस्तान में इन वज़ाइफ का जाल बिछाया जाए और क्राइटेरिया वही होगा, हाई अचीवर्स, हाई परफॉर्मर्स और फाइनेंशियल फ्रेंड्स। इसी तरीके से हमने पंजाब एंडाउमेंट फंड बनाया था कि मोहल्ले में वाउचर स्कीम के जरिए आप जहां पर जाएं और उस दिन दैट अमाउंट किसी भी मोहल्ले के स्कूल में अपने वहां पर तालीम दिलवाएं। और ये एक और प्रोग्राम था, दैट वाज पंजाब स्किल डेवलपमेंट कंपनी में हजारों बच्चों और बच्चियों को उनको मुख्तलिफ किस्म के हुनर सिखाए गए। और इट वॉज नॉट अबाउट ब्रिक एंड मोटर कि जनाब आप इमारत बनाएंगे, मशीनरी मंगवाएंगे, करप्शन हो और किकबैक्स होंगी और फिर ठप हो जाएगा। नो, यू पेड certain amount per student। Qualified companies, hoteliering, services, textile, whatever, motor mechanic, paid a fees to them और वो बच्चों और बच्चियों को ट्रेन करते थे। और इसके लिए यहाँ पे तशरीफ फरमा है बरतानिया की हाई कमिश्नर डिफिड, हमारा एक हमपल्ला था जिसने मिलकर हमारे साथ इस प्रोग्राम को बहुत इनकलाबी यहाँ पर तब्दीली आई थी। और मैं समझता हूँ कि अब हमें अपने वसाइल के ज़रिए इस प्रोग्राम को पूरे पाकिस्तान में हमें फैलाना होगा। मैं आपको यहाँ पर ये बड़े खुलूस दिल से अर्ज करना चाहता हूँ कि अब हमें आगे बढ़ना है। ख़वातीन हों, बच्चे हों या बच्चियाँ, उनके अगर हाथ में हमने एमए हिस्ट्री की डिग्री देनी है या ज्योग्राफी की देनी है, ज़रूर दें। तालीम, शऊर होना चाहिए कि जनाब दुनिया का जोग्राफिया क्या था, तारीख है, बिल्कुल बड़ी शदीद ज़रूरत है। लेकिन कौमों को तरक्की दिलाने के लिए, कौमों को वकार और वसाइल मुहैया करने के लिए जो आज के जदीद टूल्स हैं, उन उनसे हमें अपने बच्चों और बच्चियों को लेस करना है, चाहे वो एआई है, चाहे वो आईटी है, चाहे वो स्किल डेवलपमेंट है, वोकेशनल ट्रेनिंग है। और इसके लिए मैं आज यहाँ पर खेल कूद के मैदान में हमें आगे जाना है और वहां पर अपनी बेहतरीन सलाहियतें दिखानी है। लेकिन इसके साथ जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो जदीद तालीम का तसव्वुर। और उसके लिए मैं आपको यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि हम तमाम वसाइल जो वफाक के पास मौजूद हैं वो हम सूबों के साथ मिलकर हम इस मैदान में सर्फ करेंगे, ताकि आज नहीं 10 साल, 5 साल, 15 साल बाद यहाँ पर लाखों करोड़ों बच्चे और बच्चियां जदीद हुनर से वो माला माल हों और दुनिया में अपना सिक्का बिठाएं। ये है वो राज जिससे हम इंशाअल्लाह पाकिस्तान को आगे लेके जाएंगे। मैं आई एम नॉट हियर टू सर्व अ सर्मन। मैं जो गुजारिशात
यहाँ पर पेश करने आया हूँ बड़े दिल की अथाह गहराइयों से हैं। मैं आप सबको एक मरतबा फिर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हुए ये कहना चाहता हूँ कि हमें हमारे दीन ने, कुरान करीम ने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन का जो